उम्मीद करता हूँ आप सब खैरियत से होंगे। तो आज आपको मिशूबिशी के बारे में बताने लगे। तो ये मशीन है हमारे पास मिशूबिशी की निकाल के आपको दिखाते हैं इसके बारे में। ये गाइस देखेंगे हमारे पास ओरिजिनल पेंट में बनी है डब्बा पैक जैसा पीस है। ठीक है फुल आरोजी डब्बा पैक मशीन है। इसका नाम भी ओरिजिनल है। ठीक है नीचे से भी आपको दिखा रहे हैं। ये देखिए नीचे से और डब्बा पैक मशीन है। डब्बी फिरकी तक इसकी उसने लगी है। ठीक है वो तो कहे आप उसके तंखा टूंखा भी चेक करवाते हैं। जिस बैंक को भी चाहिए हो वो M.Abubakar मशीन ये हमारा M.Abubakar मशीन के नाम से हमारा विजिट कार्ड है। तो जिस भाई को भी चाहिए वो आके से रब्ता कर सकते हैं। हमारा व्हाट्सएप का नंबर भी इस वीडियो में मेंशन करेंगे। हम आपको स्क्रीन पे दिखाएंगे। आपको तंगा भी चेक करवाएंगे। जिस भाई को भी चाहिए होगी वो हमारा ये विजिटिंग कार्ड है। ठीक है ऐसे व्हाट्सएप का नंबर भी आपको मेंशन करेंगे। ठीक है वो क्या है आप उस पर टांगा चेक करवाते हैं। ऐसे इसका अपना ही डला हुआ पीछे से डला हुआ आया था। ठीक है हम इसको टांगा डालते हैं अपने पास से। तो आपको टांगा भी इसका चेक करवाते हैं। ये ज़्यादातर होती हैं ज़्यादा ये हैवी काम पे चलती हैं ये मशीनें मिस्टुबिशी की। तो आपको आगे टांगा चेक करवा ये ठीक है। अब हम आपको टांगा चेक करवाते हैं इसका। तो इसका जितना मर्जी बड़ा टांगा काटने यहाँ से टांगा इसका बड़ा होगा। ये देखिए 4 पे करें 6 पे करें 7 पे करें इसका बड़ा होता रहेगा। ठीक है गाइस ये देखिए नीचे से धागा भी इसका ये इसका टांका है। ठीक है ये कपड़ा फंस गया था बीच में तो आपको इसकी हमने आपको चेक करवा दिया। अब आपको नीचे से विजिटिंग करवाते हैं इसकी। नीचे से कैसी मशीन है ये देखें नीचे से भी आपको फिर दोबारा दिखा रहे हैं। ये इसका ऑयल पंप है सिर्फ ऑयल ऊपर आता है। ठीक है और ये आपको मशीन चेक करवा रही है ढंगा डूंगा। यहाँ से इसका तेज शो होता है। यहाँ से इसका तेज शो होता है। ठीक है क्या मशीन आप देख रहे हैं अपनी ओरिजिनल हालत में पड़ी है। ठीक है हमारा पिछली वीडियो में कैसी हमने आपको विजिट करवाया था। अब हम आपको पूरी दुकान का विजिटिंग करवाते हैं। जो सी मर्जी मशीन आपको चाहिए वो हमसे यहाँ पे मौजूद है। ठीक है आपको उसकी दिखाते हैं। ये देख ये हमारे पास जो कि 8700 का स्टॉक पड़ा हुआ है सारा। ठीक है ये भी जो कि 8700 का पड़ा हुआ है। ये हमारे पास फ्लैल पड़ी है। ये बटन मशीन पड़ी है। ठीक है ये हमारे पास सिलाई मशीन पड़ी है मिक्स ब्रांड की। और ये ओवरलॉक पड़ी है। ठीक है और ये ब्रादर का नया मॉडल हमारे पास पड़ा हुआ है। ठीक है पर नो वन डब्बा पैक जैसे पीस है हमारे पास। ये जैक के पीस पड़े हैं। ठीक है ये हमारे पास जो कि जापानी पड़ी है 5550। जिस भाई को भी चाहिए वो हम अबूबकर मशीनी के नाम से हमारी शॉप है। ठीक है इस भाई को भी चाहिए वो हमारी दुकान पे विजिट करे आज। तो अल्लाह